हाय गैस, गुड मॉर्निंग। गाड़ी टेरानो गाड़ी है, पेट्रोल गाड़ी। गाड़ी मिसिंग हो रही, गाड़ी इंजन मिसफायर हो रही, बुर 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 के हो रही। तो इंजन मिसिंग के लिए प्लग्स खोल रहे हैं अभी इग्निटर से। इग्निटर्स खोल रहे हैं अभी, खोलने के बाद आपको बताएंगे कैसा। तो देखो, प्लग्स शॉर्ट हो गए थे, प्लग्स पूरे शॉर्ट हुए। तो सारा नया होना नीचे, तो ब्लैक ब्लैक हुआ तो शॉर्ट हो गए। तो ब्लैक नहीं होना, प्लग चेंज शॉर्ट हो गया तो चेंज कर लेना प्लग्स। गैस तो देखो, मैं नया प्लग डाल दे रहा इसको। नया प्लग डालने के बाद स्टार्ट करके देखेंगे कैसा है, परफॉर्मेंस कैसा है देखेंगे स्टार्ट होने के बाद। गैस तो ये गाड़ी का टेरानो गाड़ी का इग्निटर गया, 2 इग्निटर फेल हुआ इसका, तो इग्निटर रिप्लेस कर दे। मैं देखो 2 इग्निटर डाल दिए, 1 2 2 इग्निटर गया, इग्निटर भी डाल दिया। इग्निटर डालने के बाद मिसिंग चलेगा गाड़ी का। थैंक यू।